ਗੱਲ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਰਣਜੀਤ ਕੌਰ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ ਨੇ ਛੋੜਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਭਾਰਤੀ ਹਵਾਈ ਫੌਜ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ 168 ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਭਾਰਤ ਪਹੁੰਚਿਆ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲਾ ਅਨੁਸਾਰ ਹੁਣ ਤੱਕ 300 ਤੋਂ ਵੱਧ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕੇਂਦਰੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਨਿਰਮਲਾ ਸੀਤਾਰਮਨ ਨੇ ਮਹਿਲਾ ਕੇਂਦਰਿਤ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਕਿਹਾ ਮੋਦੀ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਰੱਖੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਮੇਤ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀਆਂ ਵਿਦਿਆਰਥਣਾਂ ਨੇ ਅਟਾਰੀ ਸਰਹੱਦ ਤੇ BSF ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖੜੀ ਬੰਨ੍ਹੀ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ ਮਹਾਮਾਰੀ ਤੋਂ ਠੀਕ ਹੋਣ ਦੀ ਦਰ 97.75% ਹੋਈ ਹੁਣ ਤੱਕ 3,16,00,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਰੀਜ਼ ਸਿਹਤਯਾਬ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਲਿਆਣ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦੇਹਾਂਤ ਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਦੁੱਖ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਭਲਕੇ ਬੁਲੰਦਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਰੋੜਾ ਘਾਟ ਵਿਖੇ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 10 ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਹਾਕੀ ਦੇ ਤਮਗਾ ਜੇਤੂਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 300 ਤੋਂ ਵੱਧ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਹੈ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲਾ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਅਰਿੰਦਮ ਬਾਗਚੀ ਨੇ ਇੱਕ ਟਵੀਟ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਦੋਹਾ ਲਿਜਾਏ ਗਏ 135 ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬੈਚ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇਰ ਰਾਤ ਭਾਰਤ ਪਹੁੰਚਿਆ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਤਰ ਦੇ ਦੋਹਾ ਸਥਿਤ ਭਾਰਤੀ ਦੂਤਘਰ ਨੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਯਾਤਰੀਆਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਭਾਰਤ ਵਾਪਸੀ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੀ ਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਇੱਕ ਉਡਾਨ ਰਾਹੀਂ 87 ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਤਜ਼ਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਏ ਇਨ੍ਹਾਂ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਤਜ਼ਾਕਿਸਤਾਨ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਹਵਾਈ ਫੌਜ ਦੇ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਹਾਜ਼ ਰਾਹੀਂ 168 ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ 107 ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਏ ਭਾਰਤੀ ਹਵਾਈ ਫੌਜ ਦਾ ਜਹਾਜ਼ C-17 ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀਆਬਾਦ ਦੇ ਹਿੰਡਨ ਏਅਰਬੇਸ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਹਵਾਈ ਫੌਜ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਰਾਜਦੂਤ ਸਮੇਤ ਤਕਰੀਬਨ 180 ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਲਿਆ ਚੁੱਕੀ ਏ ਮੰਤਰਾਲਾ ਨੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਣ 'ਤੇ ਦੂਤਘਰ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਸੈੱਲ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਕੇਂਦਰੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਸੀਤਾਰਮਨ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਈ ਮਹਿਲਾ ਕੇਂਦਰਿਤ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਕਈ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮੰਤਰੀ ਵਜੋਂ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੇਂਦਰੀ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿਲਾ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਉਜਵਲਾ ਜਨ ਧਨ ਅਤੇ ਮੁਦਰਾ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਏ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਗੰਗਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵੇ ਸਕੀਮ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਨੈਸ਼ਨਲ ਬੈਂਕ ਵੱਲੋਂ ਮਨਜ਼ੂਰਸ਼ੁਦਾ 5100 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਨੂੰ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਨ ਮੌਕੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਂਦਰੀ ਬਜਟ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਕਲਪਨਾ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਏ ਜਿਸ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਮਾੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋਇਆ ਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੰਗਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਨੂੰ ਵਧਾਏਗਾ ਸਗੋਂ ਰੱਖਿਆ ਗਲਿਆਰੀ ਸਮੇਤ ਕਈ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਮਦਦਗਾਰ ਸਾਬਤ ਹੋਵੇਗਾ ਰੱਖੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਮੇਤ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਗੁੱਟਾਂ 'ਤੇ ਰੱਖੜੀਆਂ ਬੰਨ੍ਹੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਕਾਮਨਾ ਕੀਤੀ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਅਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਨਿਵਾਜਿਆ ਰੱਖੜੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਤੋਂ ਕਈ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਭੈਣਾਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰਾਂ ਲਈ ਵੰਨ ਸੁਵੰਨੀਆਂ ਰੱਖੜੀਆਂ ਅਤੇ ਧਾਗਿਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਠਿਆਈਆਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਰੀਦਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਕਿਉਂਕਿ ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਇਸ ਨੂੰ ਰੱਖੜ ਪੁੰਨਿਆ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਰਾਮਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਐਮ ਵੈਂਕਈਆ ਨਾਇਡੂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਰੱਖੜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਏ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਭੈਣਾਂ ਅਤੇ ਭਰਾਵਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਬੰਧਨ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਏ ਅਤੇ ਉਹ ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ
रखड़ी के पवित्र त्यौहार से अटारी सरहद से विद्यार्थियों ने BSF के बहादुर जवानों के गुटों के रखड़ियां सजाइया। पंजाब की सबका सेहत परिवार भलाई मंत्री प्रोफेसर लक्ष्मीकांत चावला की अगवाई हेठ BSF के जवानों को रखड़ियां बनन पहुंचिया विद्यार्थियों अपने विच मौजूद पा के अधिकारियों के जवानों ने खुशी मनाई तो कहा कि अपने घर तो हज़ारा मील दूर बैठे उन्होंने एक बहुत ही सुभागा भरिया दिन ने। इस मौके लक्ष्मीकांत चावला ने जवानों मिठाइया भी वंडिया तो मगरों खालसा स्थित फौज के हैडकुआर जा के सैनिकां दे गुट्टां ते रखणियां सजाईयां गईयां। आजादी का अमृत महाउत्सव नूं समर्पित आजादी का सफर तहत असीं देश की आजादी विच योगदान पाउण वाले वख-वख आजादी संग्रामियों के जीवन के पहलुआं नूं पहलुआं तों तुहानूं जाणू करवाउंदे हां। असीं इस कड़ी तहत गल करांगे पीका जी का अज दे इह दिन 1907 विच मैडम पीका जी कामा ने जर्मनी स्टूटगार्ट विच दूजे कौमांतरी सोशलिस्ट सम्मेलन विच भारत का पहला कौमी झंडा लहराया सी। पीका जी कामा का जन्म 24 सितंबर 1861 नूं प्रभावशाली पारसी परिवार विच होया सी। बेमिसाल हिम्मत अते सच प्रति समर्पण की तनी पीका जी कामा ने अपना ज़्यादातर समा समाजिक कामा विच बिताया। राष्ट्र के प्रति अतुट प्यार के कारण उन्होंने परिवारिक जीवन त्याग दिता और अपना जीवन राष्ट्र हित लई समर्पित कर दिता। अक्तूबर 1896 बंबे प्रेजीडेंसी विच भारी काल पिया और उसके कुछ दिन बाद ही ब्यूबोनिक प्लेग फैल गया। इस दौरान पीका जी कामा ने पीड़ित लोगों की खूब सेवा की। 1905 मैडम कामा पैरिस चली गई और उत्थे पैरिस इंडिया सोसायटी की स्थापना विच भागीदार बनी। नीदरलैंड्स अते स्विट्जरलैंड विच गुप्तवास दौरान कामा ने अंदोलन लई वंदे मातरम नामक क्रांतिकारी साहित्य भी लिखिया अते प्रकाशित करवाया। बाद विच उन्होंने मदन लाल ढींगरा नूं फांसी की प्रतिक्रिया विच मदन की तलवार भी लिखी अते प्रकाशित करवाई। अज ही दे दिन 1907 विच कामा जर्मनी स्टूटगार्ट विच दूजी समाजवादी कांग्रेस विच शामिल हुई। उत्थे उन्होंने भारतीय उप महाद्वीप विच काल दे विनाशकारी प्रभाव की जानकारी दित्ती। ग्रेट ब्रिटेन तो आज़ादी अते बराबरी की अपील के दौरान मैडम कामा ने झंडा लहराया अते उसनूं भारत की आज़ादी का झंडा कहा। इस प्रकार वह भारतीय क्रांतिकारियों की माँ के रूप में प्रसिद्ध हुई। कामा का झंडा कलकत्ता झंडे का सोध्या रूप से। उसका डिजाइन कामा ते विनायक दामोदर सावरकर ने बनाया सी। ओ उना सारे झंडे विच शामिल सी जिन्हां दे आधार ते मौजूदा कौमी झंडा बनाया गया। मैडम पीका जी कामा उन्हां महान शख्सियतों विच मोहरी सी जिन्हां ने विदेश विच रह के भारत की आज़ादी की मशाल जगाई। अज दे दिन दे बारे विच एक होर रोचक तत् यह है कि ठीक 100 साल पहला 1921 विच गांधी जी ने ना मिलवर्तन अंदोलन दौरान विदेशी कपड़ों की होली बाली। गांधी जी ने 31 अगस्त 1920 नूं ब्रिटिश शासन नाल ना मिलवर्तन दे अभियान की अपील की। इस प्रकार लोगों ने स्कूलों कॉलेजों अदालतों का बाइकाट शुरू कर दिता और टैक्स भुगतान तो मना कर दिता। ना मिलवर्तन अंदोलन दौरान लोगों ने जनतक रूप में विदेशी कपड़ों की होली बाली। इस तरह के कामों ने ब्रिटिश सरकार को स्पष्ट सुनेहा दिता कि भारत में उन्होंने दिन गिनती दे रह गए हैं। अज ही दे दिन गुजरात के सुतंत्रता सैलानी गुसाई भाई पटेल ने मतवाड़ विच 3 राष्ट्रवादियों की हत्या के विरोध में ब्रिटिश सिपाही तो राइफल खोही और उस ते बंदूक के बट नाल हमला किया सी। हालांकि गुसाई भाई गांधीवादी अहिंसा के सिद्धांत के प्रति आकर्षित सन पर ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कुछ हिंसक घटनावां विच भी शामिल रहे। गुसाई भाई और उन्होंने दोस्तों ने पुलिस थाने ते हमले किए और बंदियों को छुड़ाउण विच सफल रहे। पटेल सफल राजनेता बने। उन्होंने 3 बार गुजरात विधानसभा लई चुनिया गया। उन्होंने दांडी विच विकास कार्य भी कराए। बाद विच गुसाई भाई पक्के गांधीवादी बन के उभरे। उन्होंने गांधीवादी विचारधारा ते कई किताबां लिखियां और 90 साल की उम्र विच सेहत कारणां करके मौत तो बाद भी समाजिक कामां नाल जुड़े रहे।
ਇਹ ਬਹੁਤ ਦਿਲਚਸਪ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਹੀ ਦਿਨ 1639 ਵਿੱਚ ਮਦਰਾਸ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਹੋਈ। ਹੁਣ ਚੇਨਈ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਮਦਰਾਸ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਸਥਾਨਕ ਨਾਇਕ ਸ਼ਾਸਕ ਤੋਂ ਖਰੀਦੀ ਗਈ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਈਸਟ ਇੰਡੀਆ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। देश विच कोविड 19 महामारी तो ठीक होने की दर 97.57% ते पहुंच गई है। सेहत ते परिवार भलाई मंत्रालय ने दस्सिया कि हुण तक 3,16,36,469 कोविड मरीजां नूं सेहतयाब होने तो बाद छुट्टी दी जा चुकी है। मंत्रालय अनुसार इस वेले देश विच पुष्टि वाले कुल 3,24,24,234 पॉजिटिव मामले ने, जबकि एक्टिव मामलों की कुल संख्या 3,53,398 जो पुष्टि वाले कुल मामलों का 1.09% बनती है। मंत्रालय अनुसार हुण तक देश विच कोरोना नाल 4,34,367 मौतां होईयां ने, जिन्हां विच बीते दिन होईयां 403 मौतां भी शामिल ने। मंत्रालय ने कहा है कि देशव्यापी टीकाकरण मुहिम नूं लोकां वल्लों भरवां हुंगारा मिल रहा है अते अज सवेर तक 58,14,99,377 लोकां दा टीकाकरण किया जा चुका है। बीते दिन 52,23,612 का टीकाकरण किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लखनऊ पहुंच के उत्तर प्रदेश के साबका मुख्यमंत्री और राजस्थान के हिमाचल प्रदेश के साबका राज्यपाल कल्याण सिंह को श्रद्धांजलि दी। कल्याण सिंह को श्रद्धांजलि देने लिए उनकी मृतक देह लखनऊ स्थित उनकी रिहायश से रखा गया है। प्रधानमंत्री के साथ भारतीय जनता पार्टी के कौमी प्रधान और सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी सन। बीजेपी के सीनियर नेता और साबका उप प्रधानमंत्री लाल कृष्ण अडवाणी ने भी कल्याण सिंह के देहांत से दुख का प्रगटावा किया है। उन्होंने कहा कि कल्याण सिंह उन्होंने बहुत नज़दीकी रहे ने अते उन्होंने साफ सुथरी सियासत की थी। कल्याण सिंह का कल देर रात लखनऊ के SDPGIMS विच देहांत हो गया सी। वो दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके सन अते हिमाचल प्रदेश के राजस्थान के साबका राज्यपाल भी रहे ने। उन्हों का संस्कार कल उन्होंने जद्दी जिले अलीगढ़ के पिंड नरोड़ा विच कीता जाएगा। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उन्होंने देहांत से सूबे विच 3 दिन सोग अते भलके जनतक छुट्टी का ऐलान किया है। धरती विज्ञान बारे केंद्रीय मंत्री डॉ जितेंद्र सिंह ने कहा है कि भारत इस साल के अंत तक 35 होर भूचाल ऑब्जरवेटरियां स्थापित करेगा। नवी दिल्ली विच कल जियो मैग्नेटिज्म अते एरोनोमी बारे कौमांतरी संगठन के सांझे विज्ञानिक इजलास नूं संबोधन करदिआं उन्होंने कहा अगले 5 सालों दौरान 100 होर ऑब्जरवेटरियां स्थापित कीतियां जाणगीआं। उन्होंने दस्सिया कि देश की आज़ादी तो बाद दे तकरीबन 65 सालों विच देश विच सिर्फ 115 भूचाल ऑब्जरवेटरियां सन, पर हुण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासनकाल विच वड्डी पद्धर ते इह ऑब्जरवेटरी स्थापित कीतियां जा रही ने। उन्हें कहा कि भारतीय उपमहाद्वीप नूं भूचाल, जमीन खिसकन, तूफान आउण, हड़ां अते सुनामी के मामलों में सब तो वध तबाही वाले खेतरां विच इक मन्निया जांदा है। उन्हें कहा मोदी सरकार इन्हां चुनौतियां नाल निजिठण लई सारे लोड़ींदे कदम चुक रही है। पंजाब सरकार ने सूबे के 10 सरकारी स्कूलों का नाम टोक्यो ओलंपिक हाकी विच कांसे का तमगा जितने वाले खिडारियों के नाते रखा है। पंजाब के सिख्या मंत्री विजेंद्र सिंगला ने चंडीगढ़ में यह जानकारी दिंदिया दस्सिया कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह वल्लों भारतीय हाकी टीम के 11 पंजाबी खिडारियों के नाते सरकारी स्कूलों के नाम रखने की तजवीज़ को प्रवानगी दे दी है। उन्होंने दस्सिया कि जलंधर के मिठापुर विखे स्थित सरकारी सीनियर सैकेंडरी स्कूल का नाम भारतीय हाकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह के नाम से रखा गया है। यह स्कूल हुण ओलंपियन मनप्रीत सिंह सरकारी सीनियर सैकेंडरी स्कूल मिठापुर वजो जानिया जाएगा। उन्होंने दस्सिया कि इसे तरह अमृतसर, फरीदकोट, गुरदासपुर और कपूरथला के कुछ सरकारी स्कूलों के नाम ओलंपियन हाकी खिडारियों के नाम से रखे गए हैं। खबरों के बुलेटिन साड़ी दर्शक RNU DDK जलंधर के यूट्यूब चैनल, फेसबुक और ट्विटर हैंडल पेज से भी देख सकते हैं। तो बुलेटिन के अखीर में चुनवीं खबर एक बार फिर तो भारतीय हवाई फौज का एक विशेष हवाई जहाज 168 यात्रियों को काबुल तो लेके भारत पहुंचा। विदेश मंत्रालय अनुसार हुण तक 300 तो वध भारतीय नागरिकों को काबुल तो भारत लियांदा जा चुका है। केंद्रीय खजाना मंत्री निर्मला सीतारमन ने महिला केंद्रित योजनावां शुरू करने लई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शलाघा की। कहा मोदी ने हमेशा देश के बुनियादी ढांचे के विकास को तरजीह दी। रखड़ी का त्यौहार अज पंजाब समेत समुचे भारत में पूरे जोशो खरोश नाल मनाया गया। अमृतसर दियां विद्यार्थियों ने अटारी सरहद ते BSF के जवानों नूं रखड़ी बन्नी। देश में कोविड महामारी तो ठीक होने की दर 97.75% हुई। हुण तक 3,16,00,000 तो वध मरीज सेहतयाब हो चुके ने। उत्तर प्रदेश के साबका मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के देहांत से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और होर केंद्रीय मंत्रियों वालों दुख का इजहार।
अंतिम संस्कार बल्कि बुलंदशहर के नरोड़ा घाट विखे किया जाएगा। ते पंजाब दे 10 सरकारी स्कूलों के नाम टोक्यो ओलंपिक हाकी के तमगा जेतुआ के नाम से रखे गए। खबरों का बुलेटिन खत्म होता है, आगे दो नमस्कार।